अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। और कप आज मैं बनाने जा रही हूँ इजी कप केक जो क्विक माइक्रोवेव में रेडी हो जाता है, मग कप केक। तो चले बिस्मिल्लाह करते हैं। ये 3 टेबल स्पून मैदा, ऑल पर्पस फ्लावर, 3 टेबल स्पून मिल्क, 2 टेबल स्पून कोको पाउडर, 3 टेबल स्पून शुगर, 3 टेबल स्पून ऑयल, हाफ टी स्पून वैनिला एक्सट्रैक्ट, पिंच ऑफ सॉल्ट, 3 टेबल स्पून चॉकलेट चिप्स, 1/4 टी स्पून बेकिंग पाउडर, ये 3 टेबल स्पून मैदा, 3 टेबल स्पून शुगर, 2 टेबल स्पून कोको पाउडर, 1/4 टी स्पून बेकिंग पाउडर और पिंच ऑफ सॉल्ट। इसे हम मिक्स कर लेंगे। मैं 3 टेबल स्पून इसमें वॉइस आ गया। 3 टेबल स्पून ऑयल, वैनिला एक्सट्रैक्ट, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये हम कप में निकाल लेंगे। थ्री टेबल स्पून चॉकलेट चिप डाल देंगे। हल्का सा हम मिक्स कर देंगे। ये ऊपर हम M&M डाल देंगे। अब हम इसे माइक्रोवेव में रखेंगे 90 सेकंड के लिए। ये 90 सेकंड हो चुके हैं। ये देखिए कपकेक रेडी हो चुका है। ये रेडी है हमारा इंस्टेंट कपकेक, इंस्टेंट केक। ये देखें, आप बनाएं, इसे खाएं और मुझे बताएं आपको कैसा लगा है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।